हेलो एंड वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। ज़्यादातर लोग रोकर्स 400 एंड ग्लाइड 500 के बीच में कंफ्यूज है क्योंकि दोनों में बहुत सारी चीज़ें सेम मिलती है और थोड़ी बहुत चीज़ों में डिफरेंट है, जिसमें से कौन सी आपके लिए बेटर रहेगी और कौन सी आपके लिए बेटर नहीं रहेगी, इसके बारे में आगे बात करेंगे, जो कि सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। तो रोकर्स 400 एंड ग्लाइड 500 की बात हम फीचर्स के हिसाब से करेंगे, जिसमें वो फीचर्स हो गए उसे हम एक पॉइंट दे देंगे और लास्ट में जिसके पॉइंट्स ज़्यादा हो गए उसे हम विनर बना देंगे। कुछ समझ नहीं आया? कोई बात नहीं, आगे चालू रखो, सब कुछ समझ आ जाएगा। रोकर्स 400 में हमें ब्लूटूथ वर्जन 5 मिलता है और ग्लाइड 500 में भी ब्लूटूथ वर्जन 5 ही मिलता है, तो दोनों की रेंज सेम रहती है, दोनों की कनेक्टिविटी भी सेम रहती है और मैं दोनों को यूज़ कर चुका हूँ, तो मैं ये कह सकता हूँ कि दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, इसलिए इन दोनों में से किसी को पॉइंट नहीं मिलेगा। रोकर्स 400 में हमें गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट मिल जाता है और ग्लाइड 500 में भी हमें गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट इनबिल्ट मिलता है, तो इन दोनों में से किसी को फिर से पॉइंट नहीं मिलेगा। तो नेक्स्ट अगर बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर रोकर्स 400 थोड़ा सा बेटर है ग्लाइड 500 के हिसाब से, क्योंकि पता नहीं क्यों बट जब मैं उन दोनों को हाथ में लेता हूँ तो ऐसा लगता है कि रोकर्स 400 की बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी बेटर है, इसलिए एक पॉइंट जाएगा रोकर्स 400 को। और अगर अट्रैक्शन की बात करें तो रोकर्स 400 थोड़े से ज़्यादा अट्रैक्टिव एंड स्टाइलिश लगते हैं, क्योंकि वो मैट फिनिश में मिलते हैं और उनका डिज़ाइन भी अच्छा है। जो ग्लाइड 500 है उनका डिज़ाइन भी अच्छा है, बट पर्सनली अगर बात करूँ तो मुझे रोकर्स 400 ज़्यादा पसंद आए। बट अगेन ये पर्सनल बात है, किसी को ग्लाइड 500 भी अच्छा लग सकता है, तो इसी वजह से किसी को पॉइंट नहीं दिया जाएगा। कंफर्ट की बात करो तो यहाँ पर दोनों हेडफोन लाइट वेट एंड कंफर्टेबल है। आप दोनों हेडफोन को अपने हेड के हिसाब से एक्सटेंड भी कर सकते हैं और दोनों ही फोल्डेबल है, तो आप आसानी से कहीं भी कैरी कर सकते हो। सो बोथ आर वेरी कंफर्टेबल, सो इस बार भी किसी को पॉइंट नहीं दिया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर हमें रोकर्स 400 में 10 आवर्स ऑफ बैटरी लाइफ मिलता है और ग्लाइड 500 में 20 आवर्स ऑफ बैटरी लाइफ मिलता है, तो ऑब्वियसली ग्लाइड 500 को एक पॉइंट मिलेगा। नेक्स्ट रोकर्स 400 में हमें AUX का सपोर्ट मिल जाता है, जो ग्लाइड 500 में नहीं मिलता है, और AUX बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि सिर्फ बैटरी ख़त्म होने पर वो काम नहीं आता, वो अगर आपको गेमिंग करनी है तो बगैर लेटेंसी के आपको गेमिंग करवाएगा। तो रोकर्स 400 में वो मिलता है बट ग्लाइड 500 में मिसिंग है, सो दैट्स वाई एक पॉइंट रोकर्स 400 को जाएगा। ना साउंड क्वालिटी में दोनों हेडफोन काफ़ी अच्छे हैं, हालांकि रोकर्स 400 की वॉल्यूम स्लाइटली हायर है एज़ कम्पेयर टू ग्लाइड 500 और इसी वजह से उसकी बेस थोड़ी सी एक्स्ट्रा सुनने को मिलती है। जब कानों के ऊपर लगाते हो तो बेस वाले म्यूज़िक में कुशन्स पूरे वाइब्रेट होते हैं और ग्लाइड 500 में भी आपको बेस महसूस होता है, बस उसमें थोड़ा सा डीप बेस महसूस होता है। सो दोनों की साउंड क्वालिटी ज़्यादातर सेम है, इसी वजह से किसी को पॉइंट नहीं दिया जा सकता, क्योंकि ये पर्सनल प्रेफरेंस के हिसाब से है। ओके, अब रोकर्स 400 में हमें मल्टी डिवाइसेस के साथ कनेक्ट करने का फीचर मिलता है, जो कि काफ़ी यूज़फुल लगा था मुझे। अगर आप भी एक से ज़्यादा डिवाइसेस के साथ पेयर करना चाहते हो हेडफोन को, तो रोकर्स 400 इंस्टेंटली उन दोनों में स्विच कर सकता है, जो कि ग्लाइड 500 में ये फीचर मिसिंग है। सो इसी वजह से एक पॉइंट मिलेगा रोकर्स 400 को। और वहीं पर ग्लाइड 500 में हमें ड्यूअल इक्वलाइज़र का फीचर मिलता है, जिसकी वजह से आप इक्वलाइज़र चेंज कर सकते हो। अगर आपको डीप बेस वाला सॉन्ग फिल करना है तो आप डीप बेस वाला इक्वलाइज़र चूज़ कर सकते हो, या फिर नॉर्मल साउंड के लिए नॉर्मल इक्वलाइज़र है, और ये फीचर रोकर्स 400 में मिसिंग है, तो इसी वजह से एक पॉइंट जाएगा ग्लाइड 500 को। एंड लास्ट में बात आती है प्राइस की, तो ग्लाइड 500 हमें 1300 के अराउंड मिलता है और रोकर्स 400 हमें 1000 के अराउंड मिल जाता है अमेज़ॉन सेल पे। तो क्योंकि यहाँ पर रोकर्स 400 की प्राइस थोड़ी सी कम है, इसी वजह से एक पॉइंट मिलेगा रोकर्स 400 को। एंड दैट्स इट, दैट्स द लास्ट पॉइंट। सो कुल मिला के ग्लाइड 500 के होते हैं 2 पॉइंट्स एंड रोकर्स 400 के होते हैं 4 पॉइंट्स। सो क्लियरली विनर रोकर्स 400 ही है, और ये सही है क्योंकि ज़्यादा प्राइस देने के बावजूद जो चीज़ें हमें ग्लाइड 500 में नहीं मिलती है, जैसे कि AUX का सपोर्ट हो गया, वो हमें कम प्राइस में रोकर्स 400 में मिल जाती है। क्योंकि बोट एक इंडियन ब्रांड है, तो अच्छा लगता है जब कोई इंडियन ब्रांड इस तरीके से आगे बढ़ रहा हो। सो इतना ही था यार इस वाली वीडियो के लिए।
अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना। होपफुली मैंने सारे डाउट्स क्लियर कर दिए। अगर कुछ अभी भी बाकी है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।